रात की 12 बजे थी है। मरे हुए को जिंदा कर दिया वापस से अपन ने क्या लाठी ऑयल पानी डाल के मरे हुए को जिंदा कर दिया वापस से अपन ने क्या मजा है यार। मजा के जिंदा करो यूं कहीं तो चाहे जो कर ले जो हेडी मजा में है बता के कहीं अल्लाह करते के काम बात वही तो भाई कलाकारी के ही काम है बस अपने पास में अरे कहाँ से लगा जाते अपने पास से देखो जन की बोली थी फिर लागती है दबा के छोड़ना है फिर बाहर आएगा वो घुमाना है बस